दोस्तों इस सवाल में अगर आप फॉर्मूला लगाकर 1 मिनट से ज़्यादा का समय ले रहे हैं तो आइए मैं एक ट्रिक सिखाता हूँ। सेकंडों में सवाल होता है। देखिए वैल्यू ऑफ एक्सप्रेशन, हमें इसमें एक्सप्रेशन की वैल्यू पता करनी है। क्या है देखिए, 3 - 8 यानी कि -5, 4 - 9 -5, आगे भी देखिए -5, इसके बाद भी -5। इसका मतलब क्या है, हमने 2 पदों को किया, 100 पदों तक जाना था यानी कि 50 पदों तक जाना पड़ जाएगा 2 पदों से, और हर पद का मतलब आ रहा है -5। इसका से मल्टीप्लाई करेंगे, उत्तर सीधा आ जाएगा -250, ऑप्शन सी। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।